आप देख रहे हैं मिनी लेबॉर्ट्री चैनल। आज फिर से वीडियो लेट है, जिसके लिए मैं बहुत माजरत चाहता हूँ। ये वीडियो इसलिए लेट हुई है क्योंकि मेरे होने वाले हैं मैट्रिक के इम्तिहान, जिसके लिए मैं तैयारी कर रहा था और वीडियो बनाने में लेट हो गया हूँ। आज की वीडियो भी मैंने बहुत मुश्किल से बनाई, इंतहाई टाइम निकाल के बनाया है। तो इस वीडियो को पहले से लाइक कर दें, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज की वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं एक वाटर हीटर, जो कि आपके सर्दी के मौसम के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। जो कि हमारे घरों में अक्सर तौर पे गैस वगैरह नहीं होती, जिसके लिए हम लोग बैठे रहें पानी के इंतज़ार में, तो ये पानी को गर्म कर देगा, वो भी बिजली के साथ। तो इस वीडियो को पहले से ही लाइक कर देना, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।